हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आई रेजा। आज जो मैंने ये वीडियो बनाई है वो मैंने बनाई है। तो मैंने एक सिस्टम बना आईओटी का प्रोजेक्ट बनाया है, आईओटी बेस्ड फायर अलार्म सिस्टम। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, आजकल इंटरनेट का बहुत ज्यादा यूजेज है। हम मतलब हर चीज इंटरनेट पे फाइंड करते हैं, सर्च करते हैं। हमारी लाइफ में इंटरनेट का यूजेज बहुत ज्यादा हो गया है। इसकी वजह से जो हर चीज है ना, आईओटी बेस्ड हो गई है। तो आईओटी इससे आपको पता चल रहा है कि इंटरनेट की यूजेज की वजह से मतलब हर जगह पे हमारी आईओटी यूज हो रही है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स यूज हो रहा है। तो उसकी वजह से मैंने आईओटी बेस्ड फायर अलार्म सिस्टम बनाया है। ये जो है ना, मतलब फायर अलार्म सिस्टम मैंने आईओटी बेस्ड क्यों बनाया है, क्योंकि मतलब जो फायर है ना, वो एक्सीडेंटली कभी ना कभी कहीं ना कहीं अगर हो सकती है। वो हमारी लाइफ को और हमारी प्रॉपर्टीज को थ्रेट्स पहुंचा सकती है। इसलिए जो फायर आईओटी बेस्ड फायर अलार्म सिस्टम है, वो जो है ना, जो मैंने आईओटी बेस्ड फायर अलार्म सिस्टम बनाया है उसमें मैंने यूज किया है एक टेम्परेचर सेंसर, गैस सेंसर, स्मोक डिटेक्टर यूज किया है। मैंने इनको एक सब सेंसर्स को कंबाइन करके एक सिंगल फंक्शनल सिस्टम बनाया है। जो ये सेंसर है ना, वो कंटिन्यूअसली ट्रैक करेंगे टेम्परेचर को। टेम्परेचर में जो चेंज आएगा उसको ये ट्रैक करेंगे और हमें बताएंगे कि मतलब कभी और किसी टाइम पे जो है ना हमारा फायर मतलब फायर अटैक होने वाला है। क्योंकि फायर कब कहीं ना कहीं किसी भी जगह हो सकती है। तो इसकी वजह से आईओटी बेस्ड फायर अलार्म सिस्टम जो हेल्प करेगा हमें, हम हमें खुद को और हमारे जो लव्ड वंस है ना, उनको हम प्रोटेक्ट कर सकते फायर मतलब एक्सीडेंट उनके यहाँ पर अगर ना हो। जो मैंने आईओटी बेस्ड फायर अलार्म सिस्टम बनाया है उसमें जो है ना, मैंने यूज किया है एक ऑर्डिनो एक ब्रेडबोर्ड यूज किया है, जिसपे मैंने टेम्परेचर सेंसर, रेजिस्टर, गैस सेंसर, ये तीनों अटैच किए हैं। और एक मैंने पीजो बजर लगाया है जो साउंड प्रोड्यूस करता है। जिससे हमें पता चलता है कि अभी आग लग गई है किसी जगह पे। एक एलईडी मैंने यूज की है, रेजिस्टर्स भी यूज किए हैं, वायर्स भी यूज किए हैं। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि आईओटी का यूजेज बहुत ज्यादा हो गया है। तो इसकी वजह से हम मोस्टली जो है ना सिस्टम्स बना रहे हैं, अभी आईओटी बेस्ड ही बना रहे हैं, ताकि हम इजीली हर चीज का एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं। अगर कोई इवेंट परफॉर्म होने वाला है तो उसकी प्रिवेंशन के लिए हम वो इवेंट अगर होने से पहले ही कोई सॉल्यूशन उसका ढूंढ लें कि ऐसा हम क्या करेंगे इसकी वजह से ये चीज हमारे पास ना हो, उसकी वजह से हमें कोई नुकसान ना हो। तो इसीलिए मैंने जो ये आईओटी बेस्ड फायर अलार्म सिस्टम बनाया है वो रिमोट बेस्ड फायर अलार्म सिस्टम है। ये क्या करेगा, रिमोट स्टेशंस को अलर्ट करेगा या फिर यूजर को नोटिफाई करेगा कि अभी फायर एक्सीडेंट अगर होने वाला है। तो अगर आपको कोई नुकसान ना हो इससे पहले पहले आपको ये वार्निंग दे देगा कि आप इमीडिएटली कोई एक्शन परफॉर्म करें, जिससे आपके घर में या ऑफिस में या कहीं भी जगह पे आग ना लगे। तो इस सिस्टम में मैंने जो वायर्स यूज किए हैं, जो ब्लू वायर्स है ना, वो इंडिकेट कर रही है इनपुट सिग्नल्स को। और जो ऑरेंज वायर्स मैंने यूज की है वो इंडिकेट कर रही है आउटपुट सिग्नल्स को। और जो मैंने गैस सेंसर यूज किया है, जो व्हाइट कलर का है सर्कल में गैस सेंसर, वो क्या है, वो मैंने कनेक्ट किया है ए नोट से। मतलब A0 जो हमारे पास होती है ना, ए नोट, उससे मैंने अटैच किए वायर, गैस सेंसर को कनेक्ट किया। और जो पीजो बजर है उसकी वायर को मैंने कनेक्ट किया है 7 नंबर पिन से। और जो एलईडी है उसको मैंने कनेक्ट किया है 13 नंबर पिन से। इसमें जो मैंने रेजिस्टर यूज किया है, रेजिस्टर हम क्यों यूज करते हैं, जो हमारी एलईडी है ना वो ज्यादा मतलब उसके बर्न होने के चांसेस ज्यादा होते हैं, क्योंकि हमारे पास करंट का फ्लो बहुत ज्यादा होता है। इसकी वजह से मैंने ये रेजिस्टर यूज किया है जो एलईडी के नीचे यूज किया है। और जो मैंने गैस सेंसर के ऊपर जो रेजिस्टर यूज किया है वो मैंने यूज किया है ये जो करंट, अमाउंट ऑफ करंट जो है ना पास हो रहा है किसी भी ये गैस सेंसर से, तो इसकी वजह से ये उसको रेस्ट्रिक्ट कर देगा अमाउंट ऑफ करंट को, जो मैंने कनेक्ट किया है रेजिस्टर। इसमें मैंने एक गैस सेंसर लगाया है, वो क्या करेगा, डिटेक्ट करेगा कंसंट्रेशन ऑफ गैस या फिर स्मोक को। और जब भी कहीं भी वो देखेगा कि धुआं वगैरह हो गया है या मतलब कोई भी ऐसी सिंबल आपको बताएगा जिसकी वजह से आग लगने वाली होगी, तो ये जो है ना मतलब गैस सेंसर उसको डिटेक्ट कर देगा।
डिटेक्ट करेगा कि स्मोक और गैस कंसंट्रेशन लेवल कितनी है जिसकी वजह से आग लग सकती है या नहीं। और जो मैंने यहाँ पर टेम्परेचर सेंसर यूज किया है वो उसकी वर्किंग क्या है, वो जो है ना वोल्टेज को फाइंड करता है अक्रॉस द टर्मिनल। क्योंकि टेम्परेचर जो है ना हमारा राइज होता है जैसे जैसे हमारा वोल्टेज इंक्रीज होता जाता है, तो इसकी वजह से टेम्परेचर सेंसर जो है ना वोल्टेज को आइडेंटिफाई करता है अक्रॉस द टर्मिनल। और जो मैंने यहाँ पर एक पीजो बजर यूज किया है वो सेंसर है जो अलार्म या फिर साउंड प्रोड्यूस करता है, जिससे हमें पता चलता है कि अभी हमारे पास आग लगने वाली है। तो ये जो है ना पूरा का पूरा सिस्टम मैंने बनाया IoT बेस्ड फायर अलार्म सिस्टम, जो हमें आग लगने से पहले पहले मतलब कोई भी ये ऐसी सिंबल देखेगा या फिर निशानी देखेगा जिसकी वजह से आग लगने वाली होगी या फिर धुआं वगैरह देखेगा, तो ये पहले से ही बजना शुरू हो जाएगा और हमें नोटिफाई करेगा। मतलब हमारे घर में या फिर किसी भी जगह पे आग लगने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, तो ये हमें नोटिफाई करेगा कि अभी हम आप लोगों के पास आग लगने वाली है, तो आप इमीडिएटली कोई ना कोई एक्शन परफॉर्म करें। तो अभी मैं आपको प्रोजेक्ट चला के दिखाती हूँ। ये हम स्टार्ट सिमुलेशन अगर करेंगे तो इसको हम क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर धुआं आ गया ना, तो अभी ये मतलब बजर जो है बजना शुरू हो गया कि अभी यहाँ पर आग लगने वाली है। कोई ना कोई आपके घर में ऐसी चीज है जिसकी वजह से धुआं उठा है और अभी आग लगेगी, तो ये हमें जल्दी से जल्दी नोटिफाई कर देगा कि मतलब आप इमीडिएटली कोई एक्शन परफॉर्म करें या फिर आप देखें कि आपकी कौन सी चीज जल रही है घर में और उसको बंद करें या फिर अपने आपको और अपने घर वालों को प्रिवेंट करें ताकि आग ना लगे।